नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और आप देख रहे हैं टेक्नो हैदराबाद। और आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Xiaomi का Mi A1 स्मार्टफोन, जिसे Android One भी कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं। तो ये रहा Mi A1 का बॉक्स, प्लास्टिक रैप के साथ आता है। तो चलिए अब हम इस प्लास्टिक रैप को जल्दी से निकाल देते हैं। बॉक्स के पीछे की तरफ आप देख सकते हैं मेड इन इंडिया का लोगो दिया गया है और मेरा ये डिवाइस 64GB गोल्ड वेरिएंट का है। तो यह बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है। तो यह बॉक्स के सामने MI का लोगो है और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कुछ सील दिया गया है। तो अब हम इसको अनसील करते हैं कुछ इस तरह से। तो जैसे ही अनसील करने के बाद अब हम इसको ओपन करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं Xiaomi का Mi A1 गोल्ड कलर वेरिएंट का स्मार्टफोन, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगता है हाथ में पकड़ने पर। तो अब हम इसको साइड पे रखते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलता है। और यहाँ पे हमें एक और बॉक्स मिलता है जिसके एक साइड पे सिम इजेक्टर टूल दिया गया है और दूसरे साइड से आप इस बॉक्स को कुछ इस तरह से ओपन कर सकते हैं। इस बॉक्स के अंदर हमें एक 5 वॉट्स का USB पावर एडाप्टर और स्टैंडर्ड USB to USB Type-C का केबल मिलता है और इसके साथ हमें एक यूज़र मैनुअल और डिवाइस का वारंटी डॉक्यूमेंटेशन मिलता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम सीधा डिवाइस की तरफ चलते हैं। डिवाइस के सामने की तरफ आप देख सकते हैं 5.5 इंच IPS फुल HD डिस्प्ले दिया गया है और उसके ऊपर 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा और ईयरपीस स्पीकर ग्रिल दिया गया है। और डिस्प्ले के नीचे आप देख सकते हैं बैकलिट टच कैपेसिटिव बटन्स LED लाइट के साथ दिया गया है। डिवाइस के लेफ्ट साइड में हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, जिसमें आप 2 नैनो सिम या 1 नैनो सिम और माइक्रो SD कार्ड 128GB तक रख सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। डिवाइस के ऊपर की तरफ रिमोट कंट्रोल के लिए IR सेंसर दिया गया है और ठीक उसके बाजू में माइक नॉइस कैंसिलेशन भी दिया गया है। डिवाइस के राइट साइड में वॉल्यूम अप एंड डाउन रॉकर्स और पावर ऑन ऑफ स्विच दिया गया है। डिवाइस के पीछे की तरफ 12+12 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है ड्यूअल LED लाइट के साथ। और यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं एंटीना स्ट्रिप दिया गया है और नीचे की तरफ भी दिया गया है। और यहाँ पे सर्कुलर शेप में फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। डिवाइस के नीचे की तरफ 3.5mm ऑडियो जैक, मेन माइक नॉइस कैंसिलेशन, USB Type-C चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस डिवाइस को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यह डिवाइस बूट हो रहा है। तो जब तक कि यह डिवाइस कम्प्लीटली बूट हो जाए तब तक हम इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में जान लेते हैं। Xiaomi Mi A1 Qualcomm Snapdragon 625 ऑक्टा-कोर प्रोसेसर और Adreno 506 GPU का चिपसेट दिया गया है और यह 4GB रैम और 64GB इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। इसकी बैटरी 3080 mAh की है और इसका वज़न 165 ग्राम का है। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं इस डिवाइस का एंड्रॉयड वर्जन। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यह डिवाइस Android Nougat 7.1.1 वर्जन में रन करता है और आप इस डिवाइस में जल्द ही Android 8.0 ऑडियो वर्जन में अपग्रेड कर पाएंगे। तो अब हम देखते हैं स्टोरेज की तरफ।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ 64 GB में से आपको 58.24 GB इंटरनल स्टोरेज अवेलेबल मिलता है। चलिए अब हम ओपन करते हैं ऐप ड्रॉअर को और देखते हैं कौन कौन से ऐप अवेलेबल है इस डिवाइस में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी लिमिटेड ऐप दिखाई दे रहे हैं Xiaomi के दूसरे स्मार्टफोन को कंपेयर करने से। वहाँ इसलिए क्योंकि ये गूगल बेस्ड स्मार्टफोन है और आपको यहाँ FM रेडियो भी नहीं मिलेगा इस डिवाइस में। अब हम बढ़ते हैं इस डिवाइस की खूबी कैमरा की ओर। यहाँ पे मैं कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करके दिखाता हूँ ताकि आपको खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी क्लैरिटी कैसी है। और यहाँ कुछ और फोटोज़ और वीडियोस मैंने Xiaomi Mi A1 के 12+12 मेगापिक्सल से शूट किया है ताकि आपको प्रॉपर आइडिया मिल सके। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको इस डिवाइस के कैमरा क्लैरिटी के बारे में आइडिया मिल चुका होगा। और आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए नए टेक वीडियोस के लिए हमारे चैनल टेक्नो हैदराबाद को। धन्यवाद।